सुबह 6:30 का है बेटा। और एक यो भाई है ना, यो दे चश्मी से, विवेक विवेक नाम है इसका। यो भाई हमने लिया है और खट सॉन्ग मांग लाऊंगा, खट सॉन्ग मार 3 रील कटवा दिया नुगार 850 की टिकट, 110 की टिकट ना। कौन क्या कौन रहे थे यो भाई यो भाई कहता और एननु नेवर रेल किस टाइम आनी, किस टाइम जानी है। और यो एक देख आज ये तो ये मानस तो आया हो ड्राइवर है। पहली बार रेल में बैठा तो मैं तो भाई, मन नहीं तो रेल को भी रोकना तो पहली बार रेल में बैठा हो भाई मैं तो। इन्हें बेसी करवा दी पर है, करना होता है इस टाइम तक। राम राम सपोर्ट।